ऐसे क्या देख रहे हो समीर? एक कब्र के कोने पर अपनी कोहनी टिकाए और हथेली से अपने चेहरे को संभाले एन ने जब समीर को अपनी ओर लगातार मोहब्बत भरी नजरों से देखता पाया तो यही सवाल कर बैठी। फिर लजाकर मुँह फेर कर अपनी वाइट वेडिंग गाउन के नेट के दुपट्टे से कब्र पर गिरी पत्तियां बुहारने लगी। देख रहा हूँ एन, वक्त के नाखून तुम्हारे खूबसूरत चेहरे पर कोई लकीर ना बना पाए। तुम वेडिंग गाउन में आज भी उतनी ही खूबसूरत लग रही हो जितनी हमारी शादी के वक्त तुम उस रात को लग रही थी। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी माय लव। समीर की निगाहें एन के चेहरे से हट नहीं रही है। और तुम भी तो आज भी वैसे के वैसे हो, एक बाल भी सफेद ना हुआ तुम्हारा। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी माय डियर। एन ने भी जबान में मिठास बोलते हुए कहा। सामने वाले कब्र को तकिया बनाए लेटा हुआ समीर खिलखिलाकर उठते हुए बोला, तुम इतनी चांदनी रात में भी इतना साफ देख सकती हो मुझे? चंचलता से मुस्कुराते हुए एन ने कहा, मैं तो तुम्हें अपनी बंद आंखों से भी देख लेती हूँ, बिल्कुल अपने करीब, बहुत करीब। एन ने आंखें मूंदते हुए कहा। एन, समीर ने घबराते हुए एन को आवाज़ लगाई। आंखें खोलो एन, बहुत कम समय मिला है हमें एक दूसरे को जी भर देखने का। जी भर बातें कर ले हमें फिर जुदा होना है। जुदा? एन ने तड़प कर आंखें खोल दी। जुदा? हम हर बार जुदा क्यों हो जाते हैं? हम हमेशा के लिए एक क्यों नहीं हो जाते समीर? बार बार काम मिलकर बिछड़ना बर्दाश्त नहीं हो रहा। तुम कुछ करते क्यों नहीं जिसे हम हमेशा साथ रहें? एन ने अपनी बड़ी बड़ी पलकों वाली कजरारी खूबसूरत आंखों को समीर के चेहरे पर जमा दिया। पूनम के चांद की खिली दूधिया रोशनी में समीर ने देखा कि एन की आंखों में नमी तैरने लगी है। उसका दिल भर आया। उसने कहा, एन माय लव, हमें यह जो पल मिले हैं उनमें हम इतना जी लेंगे, यह पल सदियों जैसे लंबे हो जाएंगे। मुस्कुरा दो एन। समीर ने अपनी गर्दन को हल्का सा एक तरफ झुकाकर एन की आंखों की गहराई में डूबते हुए कुछ इस तरह से मुनहार करी कि एन का मनमोहक मुखड़ा गुलाब की तरह खिल गया और पूनम की रात और भी चमकदार हो गई। वैसे एन, यह जगह और यह वक्त हमारे मिलने के लिए बहुत चुनकर निकाले हैं तुमने। समीर उंगलियों से बेस्ट का निशान बनाते हुए कहा। यहाँ ना हमें कोई देखेगा, ना हमारे मिलने से किसी को एतराज होगा। एन ने चारों तरफ गर्दन घुमाई। हर तरफ ऊंची ऊंची हरे भरे पेड़ चांदनी की चादर ताने हुए मुँह लटकाए उंग रहे हैं। कब्रिस्तान को चारों तरफ से घेरे हुए 6 फुट की दीवार की ऊंचाई को आंखों से मापते हुए एन ने कहा, मेरे समीर, हम दोनों के बीच जाति धर्म की कोई दीवार नहीं है, हमारे बीच मोहब्बत है, सिर्फ मोहब्बत। एन की आवाज़ थर्रा गई थी। हमारी मोहब्बत हमेशा जिंदा रहेगी। हम रहे ना रहे, हमारी मोहब्बत हमेशा रहेगी। हम मिल पाए या नहीं, पर हमारी रूह हमेशा मिलेगी। मेरी एन। समीर का सबर मोहब्बत से लबरेज था। समीर, मेरी एन, समीर, एन एक दूसरे का नाम लेते हुए दोनों एक दूसरे को अपनी आत्मा से जोड़ने लगे थे। समीर, उन लोगों के आने का वक्त हो गया है। समीर, एन ने चिंतातुर होकर अपनी आंखें खोल दी। समीर भी घबरा उठा। समीर, देखो, सुबह होने वाली है, वो लोग अभी आ जाएंगे और उस बार की तरह इस बार भी वह हमें अलग कर देंगे। इससे पहले हम लोग छुप जाते हैं। मुझे बार बार नहीं मरना समीर। एन ने जी भरकर समीर को देखा। हम फिर मिलेंगे अगले बरस आज की रात। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी समीर। समीर ने सर से पैर तक एन को निहारा। मैं हमेशा तुम्हारा रहूँगा एन। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी डियर। और मैं एन हमेशा तुम्हारी रहूँगी मेरे समीर। हम मर कर भी एक दूसरे से मिलने आएंगे सदियों सदियों तक। दोनों मुड़े, एक बार फिर एक दूसरे को जी भर देखा, हाथ हिलाकर एक दूसरे से विदा मांगी और अपनी अपनी कब्रों में जाकर लेट गए अगली पूनम की रात आने तक। सालों पहले ऐसे ही पूनम की रात थी।
एन वाइट वेडिंग गाउन में बहुत खूबसूरत लग रही थी। इसी कब्रिस्तान में जमाने के खिलाफ जाकर एन समीर ने पूर्णमासी के चांद को गवाह मानकर शादी की। कसमें खाकर हमेशा साथ रहने का वादा किया था। सभी जाति धर्म के नाम पर चली गोली में उनके हमसफर बनने से पहले ही उनका सफ़र ख़त्म कर दिया, मगर वह दोनों आज भी मिलते हैं। एन वाइट वेडिंग गाउन में आज भी उतनी ही खूबसूरत लगती है जितनी 100 साल पहले अपनी शादी की रात को लग रही थी।